तेरा में तो सब चीज डाल सकता है। 2 चम्मच छोहाड़ा किशमिश। हेलो दोस्तों, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। तो अभी सुबह के बज रहे हैं 9:30 और आज हमारे घर पे जो है अदरक और हल्दी का जो हलवा बनने जा रहा है। तो मुझे आता नहीं है, तो मम्मी बनाएंगी। तो मैंने ये देखिए, इसमें अदरक है और वो हल्दी है, इसको हमने पीस के रखा है। मैं गैस जलाऊंगी। ये देखो, इसमें अभी घी गया है, घी डाल दिए। देखो, तेरा में तो सब चीज डाल सकता है। 2 चम्मच। छोहाड़ा किशमिश। हाँ, क्या क्या डाल सकते हैं मम्मी, बताओ ना। सब चीज, मखाना तखाना सब। हाँ, ये देखिए, इसमें हर एक चीज़ डल सकता है, बट अभी हम सिर्फ हल्दी, अदरक और वो चावल के आटे का बना रहे हैं। घी पड़ रहा है ना। हाँ, तो ठंड में इसे खाने से अच्छा होता है, ठंड में खाना चाहिए, ठंड नहीं लगता इसको खाने से। तो इसलिए हमारे घर पे आज बन रहा है। उतना नहीं, ज्यादा ना हो जाएगा। कम करूँ? हाँ, इतना और निकालूं? हम तो घोर ले, डाल दूँ। डालो। धो धा के डाल दूँ और पन्ने डालो। गुड़वा कहाँ है? पूरा ये देखो दोस्तों, चावल का आटा हमने घोल लिया था। देखो कितना पतला है। इसको मम्मी ने डाल दिया कढ़ाई में और ये है ना, एकदम ठीक हो जाएगा, हलवे के जैसे एकदम गाढ़ा। और पन्ने डालो। 1 चम्मच और घी गया। खा लेंगे ना, मैं जाऊँ फदकने देना। ठीक है। इसको जो है ना, हम यूँ चलाते रहेंगे, चलाते चलाते ना गाढ़ा हो जाता है। अभी देखिए कितना पतला डाले थे, देखिए कैसा हो गया है। ये देखिए। तो आपके इधर हलवा किस किस चीज़ का बनता है, अदरक और तो हल्दी का बनता है कि नहीं, बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। ये देखिए दोस्तों, कितना तेज़ खदक रहा है, इसका छींटा भी आ रहा है। कितना थिक हो गया, ये देखिए। अब हमारा हलवा बन के तैयार हो गया। ये देखिए, इसको ऐसे ही खाते हैं, पतला पतला। ये देखिए, अब मम्मी को देती हूँ खाने के लिए। खा लो तू। सही है, मीठा हो गया। मम्मी ने तो बताया था कि अच्छा लग रहा है। अब मैं खा के देखती हूँ कैसा लग रहा है। अच्छा लग रहा है। ये फालतू चीज आप ही खाओ। फालतू नहीं है,